बहुत ज़बरदस्त। और इसके फ़ायदे मैं आप सबको बता दूं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि मेरे सब बहन भाई ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से, अल्लाह ताला के करम से आपका भाई अल्ताफ़ बिल्कुल ठीक ठाक है। हमारे देखने वाले सुनने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। जो बीमार हैं अल्लाह ताला सबको सेहत कामिल अता फरमाए, और जो परेशान हाल हैं अल्लाह ताला हमारे तमाम बहन भाइयों की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। जो हमें देख रहे हैं या नहीं भी देख रहे तो हमारी दुआ सब के लिए है। तो इसी दुआ के साथ आज की वीडियो करते हैं शुरू। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे कर दें, ताकि हम जो ही वीडियो अपलोड करें फ़ौरन आपके पास पहुंच जाए। तो मैं जा रहा हूं अपने पुराने घर, आपकी भाभी वहीं पे गई हुई है। आज जो है ना सर्दियों वगैरह के कपड़े धोए हैं, तो वो मेरे ख्याल में उतारने के लिए गई हुई है। तो अब चलते हैं उनके पास और आगे की वीडियो आप सबसे शेयर करते हैं। तो आप सबसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप बिल्कुल नहीं करना। तो चलें अब अंदर चलते हैं। ये देखें जी, कुछ कपड़े जो है ना इसने उतार लिए थे पहले। ये मेरी जर्सी बची हुई थी, ये घर चाहिए नहीं, घर में सटे सारे वाले भजना पड़ा। अच्छा हुन को सुक्की भी खड़ी। अच्छा, सलाम ही कीता जा करता को याद नहीं मामना पौंदे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू जी। तो प्यारे बहन भाई, अब जो है ना मैं घर जा रही थी, ये जर्सी लेकर थोड़ी बहुत जो है ना ये गीली है और ये घर जो है ना तनाव पे डालूंगी। चलें जी, बस और कोई काम नहीं है यहाँ पे? कोई काम वगैरह करना है इधर? करना तो है, लेकिन अभी शाम है, घर का काम करना है। अच्छा जी, चलें जी आ जाएं फिर जी। तो मैं यहाँ से जो है ना प्याज टमाटर वगैरह लेता हूँ। आज जो है ना हम न्यू रेसिपी बना रहे हैं, आप सबसे भी शेयर करते हैं। ये जी प्याज, ये जी 1 पाव आ गए प्याज, और ये टमाटर, ये जी आधा पाव टमाटर, और ये आ गया जी सब्ज धनिया, ठीक है ठीक, ये आ गई जी सब्ज मिर्चें जी। तो प्याज टमाटर सब्ज मिर्चें मैंने ले ली हैं। 1 पाव प्याज, आधा पाव टमाटर और 10 की सब्ज मिर्चें। ये 90 रुपए का सामान बनना है। अल्लाह माफ़ करे, ये महंगाई की हालत है हमारे मुल्क में। आ जाओ जी, ये आ चुके हैं आपके प्याज टमाटर, जल्दी आओ। आज केड़ी सब्जी है? आज सब्जी ये आई पे, हाँ देखो केड़ी शाय है। ये तो बसल टमाटर है कले जी सारे दाने सा मिर्चा। आज ये पका, ये तो तेरे जो का साला। ये आज ये 90 रुपए की सब्जी। अच्छा, 200 रुपए का किलो बसल ते टमाटर तो पता नहीं क्या रेट, यानी कि 90 रुपए की सब्जी बनी है। 10 रुपए के सावे मिर्चा, धाने सिर्फ मुफ्त देते ने। सही, ये तो बड़ी तोरे जो की तेसा मंडी लगो। हाँ आज नवी रेसिपी बने दे पे हैं, और खुबैब को भेजा मैं गया बता गिनन आ वंजे नवी रेसिपी आज बहन बिरावे नाल शेयर करने है। ये देखें जी प्यारे बहन भाइयों, 4 प्याज और 3 टमाटर और ये थोड़ी सी सब्ज मिर्चें। ये है जी 90 रुपए की सब्जी। अल्लाह माफ़ करे, महंगाई की ये हालत है, गरीब बेचारा कहाँ जाए। अगे तो 50 रुपए नाल सब्जी सारी गिना दे। हाँ हुन 500 नाल कुन्नी पकदी है। गरीब शुदा कशे न खावे, गरीब शुदा परेशान है, महंगाई पता नहीं क्या करेंदी है। लकड़ियाँ इकट्ठी कर रही है आपकी भाभी। आज लगते सब्जी। ये देखें जी, अच्छा, खुबैब भी आ चुका है। ये क्या है? ये है जी, दिखाते हैं आपको, दिखाते हैं ये क्या चीज़ है। आज न्यू रेसिपी है जो पहले हमने कभी नहीं बनाई, आपको नहीं दिखाई। हम कभी कभी बनाते हैं लेकिन काफ़ी अरसा हो गया। कितना अरसा हो गया है? 1 साल हो गया बनाई। हाँ 1 साल हो चुका बनाई थी, फिर आ जाए। हाँ जी, 1 साल के बाद जो है ना हम ये रेसिपी बना रहे हैं और आप सबसे भी शेयर करते हैं। आ जाए से पहले ये आपकी भाभी की पसंदीदा है रेसिपी। ये पसंदीदा भी है और इनके फायदे भी। हाँ फायदे तो बहुत ज्यादा है। सब बहन भाइयों को बाद हाँ वो फायदे भी आप सबको जो है ना बताते हैं इसके क्या क्या फायदे हैं। तो आप सबने वीडियो के एंड तक देखना है। सबसे पहले जो है ना हम इनको धोएंगे। चला छोड़ मोटर पे बाल खुली।
ये आ गए जी पंजे, मुर्गियों के पंजे। उधर रखो उधर। पहले जो है ना इनको अच्छी तरह से हम धोएंगे, अच्छी तरह से धो के फिर जो है ना पानी में उबालेंगे, उबाल के फिर इनको जो है ना हम छीलेंगे। तो सारी जो है ना रेसिपी आप सबसे शेयर करेंगे किस तरह हम बनाते हैं इसको। ये जा रहे हैं जी कुन्नी में। ये देखें जी सब पंजे धो के हमने हांडी के अंदर डाल दिए। अब इनको उबालते हैं। ये जी जल गई आग। अब जी आटा भी गूंदा जा रहा है और इधर जो है ना पंजे उबल रहे हैं, बॉयल हो रहे हैं। हाँ जी। ये जी लहसुन छीले जा रहे हैं जी। तो थूम मैंने छील लिया है क्योंकि देसी थूम है, छोटा छोटा है तो काफ़ी देर लग जाती है इसे छीलने में। अब काटे जा रहे हैं प्याज। अब जो है ना चेक करते हैं, ये अभी नहीं उबले, अभी देर है, बस थोड़ी सी देर है जी। तो काफ़ी टाइम गुजर चुका है, अब देखते हैं। हाँ जी अब जो है ना ये उबल चुके हैं। बस इसे उतारे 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 ध्यान से, ख्याल से। ओए होए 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 जी। तो पंजे हमने निकाल लिए हैं, ये कुछ ठंडे हो जाएं फिर जो है ना इसको छीलते हैं जी। तो हम जो है ना इनको पानी से ठंडा कर रहे हैं क्योंकि टाइम जो है ना थोड़ा है और ऐसे जो है ना ये जल्दी ठंडे ना होते। बस ये ठंडे हो गए। चलें जी। सबसे पहले जो है ना इनके नाखून निकाल रहे हैं हम। नाखून जो है ना निकालने पड़ते हैं। हाँ तो फिर जो है ना इनको छीलेंगे। ये देखें जी, ये जो इसका छिलका है ना ये उतारना पड़ता है। माशाल्लाह ये पंजे सारे तैयार थी गए। मैं सारे छिल गए ते ये हमें मैंने परिंदे को साटा है बड़े शौक दे खाने। तो आपका भाई जो है ना वो नमाज अदा करने के लिए गया है। एक बैब आया बेटे था। टमाटर, प्याज और लहसुन का, ये देखिए जी। तो प्यारा बहन भैया, मैं असर की नमाज अदा करने के लिए गया था और ये देखें जी पंजे जो है ना छील लिए गए हैं। अब जो है ना आगे की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। तो आप सबसे जो है ना शेयर करते हैं सारी रेसिपी। क्या क्या डाला हुआ है अभी तो ये पेस्ट डाला हुआ है। अच्छा जी। चलें जी आगे की वीडियो आप सबसे शेयर करते हैं, तो आप सामने वीडियो को अंत तक देखना जी। तो प्याज टमाटर जो है ना कुछ ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं जी ये मिसाले। सबसे पहले जा रही है जी हल्दी, और दूसरे नंबर पे ये नमक हस्बे ज़ायक़ा, और तीसरे नंबर पे ये खुश्क धनिया, और चौथे नंबर पे ये जा रही है जी लाल मिर्च।
सारी डाल दी, थोड़ी सी है। और अल्लाह खैर करे, जितनी मिर्चा ना लगे ना जी। तो मिसाले जो है ना वो ब्राउन हो चुके हैं। अब जो है ना हम इसमें ऐड करेंगे पंजे। ये देखें जी, ये अच्छी तरह से हमने छील लिए थे और ये पंजे जा रहे हैं। हड्डी के अंदर धुआं जो है ना बहुत ज्यादा परेशान कर रहा है। पंजे हमने सारे डाल दिए हैं। अब जो है ना फिलहाल थोड़े बहुत हम जो है ना ये सब्ज धनिया डाल रहे हैं। ये सोड़े थोड़ा जैसे टेस्ट में थोड़ा जब बाद है। हाँ जी जी। तो पंजों को हमने कुछ भून लिया है। अब जो है ना हम इसमें ऐड करेंगे पानी को। चलें जी पानी डालें। अब टाइम भी काफी लेट हो चुका है जी। तो पानी हमने डाल दिया है। अब जो है ना इसके ऊपर हम ढक्कन दे देंगे। ये ढक्कन आ चुका है। फिर थोड़ी देर बाद जो है ना इसको उतारेंगे और सालन हो जाएगा तैयार। हाँ जी, फिर रोटी बनाएंगे। हाँ जी प्यारे बहन भैया, मैं मगरिब की नमाज अदा करने के लिए चला गया था और आपकी भाभी जो है ना रोटियां लगा रही है। तो आज जो है ना काफी लेट हो चुके हैं, अंधेरा हो चुका है। ये पंजे लेट बढ़ता है। हाँ जी, काफी टाइम लगता है। और ये देखें जी अंधेरा जो है ना छा चुका है। बल्ब जो है ना चारों तरफ दिखाई दे रहे होंगे आपको। तो सालन तैयार है ना? हाँ जी सालन तैयार है, बस रखा मैंने। चलें जी डालें प्लेट में, दिखाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, ये देखें जी अभी तो धुआं उठ रहा है, सही नहीं दिखाई दे रहा। हाँ ये भी डाले ना, ये अभी डाले हैं। हाँ जी ये देखें जी, अब लुक चेक करें सालन की। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। और इसके फ़ायदे मैं आप सबको बता दूं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, जोड़ों का दर्द, मौसमी बुखार, उसमें जो है ना ये बहुत फ़ायदा देता है। पहले हम भी नहीं खाते थे, एक हकीम ने हमें बताया था, तो उस दिन से जो है ना आज तक हम कभी कभार खा लेते हैं, लेकिन 1 साल के बाद अब बना रहे हैं। तो सर्दियों में जो है ना इसका सालन ज़रूर खाना चाहिए। तो प्यारे बहन भाइयों, वीडियो भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो जिन बहनों और भाइयों ने खाना खाना है हमारे साथ, तो जल्दी से आ सकते हैं। मेरे बालों को साथ ही दे तो ऊंधे की तेज बर्दाश्त चीज़। हाँ, जिसे सांस का मसला होता है उसके लिए ज़बरदस्त है। ये शोरवा ने को पिला गया। चलें जी, फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। जिन बहनों और भाइयों को हमारी रेसिपी, हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें। फिर मिलते हैं कल इंशाअल्लाह ताला। अपना ख्याल रखिए और अपने इस चैनल का भी। फिलहाल अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिए और हमारा भी ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। तू कितना रह गया? मैच खेता रह गया। चल अच्छा रोटी खाऊं।